सब्सक्राइब कीजिए IT बॉक्स चैनल को और बेल आइकन दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हो IT बॉक्सर। मैं आपका दोस्त नासिर। आज मैं आपके लिए लेके आऊँ जी वॉइस का मोबाइल है VA840 यानी कि V840 मोबाइल है, जो कि बहुत ही अच्छा मोबाइल है। इसकी 2.8 इंच की LCD है और ज़बरदस्त लुक है इसकी। और थोड़ा फैट है, ये भी थोड़ा सा मोटा है। मोटा क्यों ये भी मैं आपको बताऊंगा। सिर्फ 2700 रुपये में आपको बाज़ार से बासानी मिल जाएगा, किसी भी शॉप से सिर्फ 2700 रुपये में। जी हाँ। और इसकी बहुत अच्छी क्वालिटीज़ हैं, यानी कि फ़ीचर्स भी अच्छे हैं, वो भी मैं आपको चेक करवाता हूँ। इसकी बॉडी शेप भी अच्छी है, मुनासिब बनाई है, ये चेक कीजिए। लेकिन थोड़ा फैट बना दिया, इसकी वजह से थोड़ा सा मुझे औखा औखा लग रहा है, यानी कि अजीब सा लग रहा है। ठीक है। उसके अलावा जी इसकी जो है ना, ये डेटा केबल्स है और ये अडाप्टर है। जो बट साहब है आज मेरे साथ, बड़े वाले बट साहब हैं, छोटे वाले बट साहब नहीं है, क्योंकि छोटे वाले बट साहब मुंह बना के बैठे हुए हैं एक साइड पे। अच्छा जी, उसके अलावा जी ये है इसकी हैंड फ्री, जो कि घटिया तरीन दी है इसके साथ, जो कि अच्छी नहीं है। ठीक है। लेकिन इसके साथ जो बेहतरीन चीज़ है ना, वो ये चीज़ है जो मैं ओपन करने लगा हूँ। ये आपको मैं चेक करवा देता हूँ, ये है क्या चीज़ असल में, ये चेक कीजिए। ये चेक कीजिए, ये है इसकी बैटरी। और बैटरी मैं ढूंढ रहा हूँ, इसकी बैटरी है जी 3000 mAh की है। मैं एक दफ़ा फिर आपको गौर से दिखवा देता हूँ कि या कहाँ पे है। 3000 mAh की है। और इसके अलावा इसमें मोबाइल में पड़ते हैं 2 सिमें और एक मेमोरी कार्ड, ये भी चेक कर लें। स्पीकर वॉइस भी ज़्यादा है। अच्छा, जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, ऐसे ही सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें। ठीक है जी, ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस मिलती रहें। मैं मोबाइल को ऑन करता हूँ और ऑन करने के बाद आपको चेक करवाता हूँ बॉक्स में क्या है। और ठीक है जी, तो मैं इसको ओपन कर देता हूँ। ये चेक कीजिए, ये है वॉइस की बुक, जो कोई भी नहीं पढ़ता। ठीक है जी। तो ये रही वारंटी कार्ड। वॉइस की वारंटी कार्ड ऐसी होती है जी, आप चेक कर लें। अच्छा, ये इसके मेन डिस्प्ले है और कलर इसकी रेजोल्यूशन बहुत अच्छी है। और मैं मैसेज में जाता हूँ, मैसेज में जाके मैं कैपेसिटी चेक करवा देता हूँ। इसकी 500 SMS कैपेसिटी है। और बट सर दोबारा दोबारा चीज़ें दिखा रहे हैं और कह रहे हैं कि दिखाओ भाई। अच्छा जी, उसके बाद मैं इसका डायलर चेक करवा देता हूँ आपको। नहीं, ये पहले मैं मैसेज करके चेक करवा। मैसेज इसका कीपैड भी नॉर्मल सॉफ्ट है, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है। और ये चले जाते हैं हम कॉन्टेक्ट्स में। कॉन्टेक्ट्स में इसके 500 कॉन्टेक्ट्स आते हैं सिर्फ, ज़्यादा नहीं आते। और इसमें जी रिंगटोन भी लग जाती है और पिक्चर भी आप लगा सकते हो। ठीक है जी, पिक्चर और रिंगटोन इसमें लग जाती है। ये इसमें है ऑप्शंस, ये मैं भाई को भी बता रहा था साथ कि यार इसमें ये चीज़ें हैं। ठीक है। तो अभी हम चले जाते हैं, ये ब्लैक लिस्ट भी है इसमें शेड्यूल भी है। और कोई चीज़ देख लेता हूँ और क्या है इसमें। अच्छा, यहाँ पे जाके चेक कर लेते हैं कहाँ पे है। अच्छा, इसमें ऑटो कॉल रिकॉर्डर भी है, टॉर्च लाइट बाहर ही होती है, यानी कि आइकन बना होता है उसका। उसके अलावा ये UM में और फोल्डर में क्या है जी। अच्छा, ये वारंटी के सेंटर्स होते हैं उनके, उसके बारे में बताते हैं। उसके अलावा जी क्या है। अच्छा जी, मैं अभी चेक करवा देता हूँ इसमें वाइब्रेशन होती है कि नहीं होती है। एक भाई साहब ने मुझे कहा था कि ये चेक करवा दिया करें, तो उनके लिए ये ख़ास तौर पर मैं चेक करता हूँ। अच्छा, इसमें वाइब्रेशन भी होती है, कॉल भी होती है। ठीक है जी, ये दोनों चीज़ें इसमें शामिल हैं। ठीक है। तो मोबाइल मैंने ये चेक करवा दिया है। उसके अलावा और क्या चीज़ रह गई, इसकी डायलर भी रह गया आई थिंक सो। चलिए मैं आपको डायलर भी चेक करवा देता हूँ इसका। ये चेक कर लीजिए। जिनकी नज़र वीक है या कुछ भी है, तो उनके लिए बेस्ट है, यानी कि बुज़ुर्ग जो लोग होते हैं उनके लिए बेस्ट है, क्योंकि नंबर इसमें बड़े बड़े आ जाएंगे। उसके अलावा मैं बॉक्स बंद करने का कह रहा हूँ भाई को। अच्छा जी, न्यूज़ ये है कि आज ना मोबाइल ग्रैंड प्राइम प्रो का रेट कम हो गया है। उसके अलावा और भी नए मॉडल्स आने वाले बहुत जल्द, वो भी मैं आपके सामने लेके आऊँगा। पी स्मार्ट अभी आया है, तो मैं इंशाल्लाह हो सकता है कि नेक्स्ट वीडियो उसकी बनाऊँगा और आपको वो भी चेक करवा दूँगा। अच्छा जी, इसकी मैं लाइट ऑन करके आपको चेक करवा देता हूँ। लाइट कैसे ऑन करेंगे, चेक कर लेते हैं दोबारा। अच्छा, लॉक लगा हुआ है, मैं लॉक पहले ख़त्म कर लूँ। ठीक है जी। तो लॉक ख़त्म करने के लिए क्या दबाना पड़ेगा मुझे। अच्छा, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए मेरी वीडियोस को, चैनल्स को। और वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का। और ये ऑन होगी टॉर्च लाइट। मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखिए। आपका दोस्त नासिर। अल्लाह हाफिज़ नासिर।